प्रपोज प्लान उसको ज़रा रिव्यू करना है, ताकि पानी यहाँ से मुसलसल आता जा रहा है और आगे जो है वो डाफ है जी, वहाँ से निकल नहीं रहा। जी इससे तो पहले वाली भी आपने आगे देखी है, वहाँ से शायद वो टूटा होगा, उस वजह से था। नहीं, वो डेक नाला था जी, वो भी उसमें पड़ रहा है, इधर से भी पानी पीछे से जा रहा है, वही सारा अभी देख रहे हैं। तो आगे डाफ आ रही है, तो इसका सारा लीगल एडवाइजर भी मेरे साथ है, डीसी साहब, महकमा सारा साथ है। इसको हम देखेंगे, इसका प्रपोज प्लान क्या है वो हम इरिगेशन डिपार्टमेंट को देंगे कि उसको इंशाल्लाह वो मसले को हल करें। दूसरा यहाँ पे है कि अभी हमने जो पानी खड़ा हुआ है उसको यहाँ से निकालना है, तो उसका भी बंदोबस्त करेंगे।